तो गाइस पिछले हफ्ते हम लोग गए थे हमारे नॉर्थ ईस्ट के एक ब्यूटीफुल स्टेट मेघालय। दिस इज मेघालय, ऑल्सो नोन एज एबोर्ड ऑफ क्लाउड्स एंड स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट। तो आज की इस ट्रिप में मेरे साथ है, ये है मेरा भैया मितू असलम, ये है सलाउद्दीन भैया, ये है मुस्तक भाई एंड ये है कृपल भैया। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके। तो गैस अभी मुझे जाना पड़ेगा मेरे घर से गुवाहाटी भैया के रूम में। आज रात को वहीं पे रह के कल सुबह जाएंगे हम लोग मेघालय। सो हेलो एवरीवन, सलाम नमस्ते एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गैस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम जा रहे हैं एक ऐसी जगह जो किसी ने सोची ना होगी। तो गैस अभी सलाउद्दीन भैया आ चुका है, तो अभी जाते हैं गुवाहाटी 6 माइल तक भैया के रूम में। तो लेट्स गो। भैया यहाँ से मैं चलाता हूँ स्कूटी। तुम्हारे पास लाइसेंस है? नहीं, लाइसेंस तो नहीं है मेरे पास। पुलिस पकड़ लेगा तो क्या करेगा? अरे थारा भाई, साहिल को कुछ नहीं कर सकता पुलिस। अच्छा ऐसा क्या? हाँ देखो यहाँ पर स्कूटी। A few moments later. फिर जैसे तैसे करके हम लोग पुलिस से बच के पहुंच गए गुवाहाटी और रात को हम लोग 1 बजे सो के उठ गए 2 बजे और मुंह हाथ धो के हम लोग चल पड़े मेघालय के लिए। वैसे गुवाहाटी से मेघालय ज्यादा दूर नहीं है, बट हम लोग जल्दी जा रहे हैं क्योंकि हम लोगों को देखना है मेघालय में सनराइज। तो चलिए। Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. हाँ तो फाइनली गई अभी हम लोग मेघालय एंटर कर चुके हैं। तो अभी यहाँ पर रुके थोड़ा चाय वाय पीने के लिए। वैसे मैं चाय नहीं पीता, लाल चाय पीता हूँ, दूध वाला चाय नहीं पीता। तो अभी ये सब लोग चाय पियेंगे और चलेंगे। चाय की चुस्की चाहिए गाइस, जरूरी है। आजा आजा। चुप, बिल्कुल चुप। गजब बेइज्जती है। सबका चाय वाय पीना हो गया। मैंने तो नहीं पिया, मैं लाल चाय पीता हूँ, तो यहाँ पर लाल चाय नहीं मिलता। तो कोई बात नहीं, आगे मिलता है तो पी लेंगे। It's gone now, the night is come, but sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. तो गाइस यहाँ का रास्ता बहुत ही प्यारा है, चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़। तो अभी यहाँ पर ड्रोन उड़ा के सिनेमेटिक शॉट आप लोगों को दिखा के हम लोग जाएंगे क्रांगसुरी वाटरफॉल। अरे यार, ये क्या लग गया? ये तो टट्टी है। टट्टी नहीं, ये तो कीचड़ है। इसको ऐसे साफ करना पड़ेगा अभी। तभी हम लोगों ने ड्रोन शॉट, सिनेमेटिक शॉट वगैरह देख ही लिया। तो अभी जाते हैं हम लोग क्रांगसुरी वाटरफॉल। छोड़ा है जहां नीच में तुम्हारे, अब हूँ हवाले हाथ। अब दूर दूर लोग बाग भी लो दूर ये वादियाँ। फिर दुआ दुआ तन्हार बदली चली आती है सुबह। तो यहाँ पर लिखा है वे टू क्रांगसुरी वाटरफॉल। तो अभी हम लोग को इस वाले रास्ते से जाना पड़ेगा। मेरे को जाना पड़ेगा। तो जाने के बाद हम लोग पहुंच जाएंगे क्रांगसुरी वाटरफॉल।
तो गाइस फाइनली अभी हम लोग को मिल चुका है एक छोटा सा बाबा का ढाबा। तो अभी यहाँ पर चाय वाय पी लेते हैं और जाते हैं वाटरफॉल। अरे ढाबा में तो बाबा नहीं है, बेबी है। ये तो बेबी का ढाबा हो गया, बाबा का ढाबा नहीं है। तो फाइनली गाइस अभी आ चुका है हमारा लाल चाय। तो गाइस अभी चाय पीना हो गया, अभी हम लोग खाएंगे मैगी। मैगी खाने का मजा अंदर नहीं बाहर है, तो अभी बाहर खाएंगे मैगी। तो गाइस अभी हम लोग मैगी खा रहे हैं, लेकिन कृपल भैया भाग के गया है मैगी निकलने के लिए। कृपल दा कैसा लगा नूडल्स निकल के? मजा आया। और ये जो मजा है ना, मैं हिंदुस्तान के हर एक आदमी को देना चाहता हूँ। तो गाइस अभी खाना पीना हो चुका है, अभी जाते हैं वाटरफॉल। चलते हैं, बाय बाय। बाय बाय। बाय, थैंक यू। वेलकम। हम लोग जा रहे हैं ट्रैकिंग, 10 मिनट का ट्रैकिंग करके हम लोग पहुंच जाएंगे। और वाटरफॉल का नाम क्या था? खानसुरी वाटरफॉल। क्रांगसुरी वाटरफॉल। और कोई बदली कभी कहीं कर दे तन गीला है ये बिना हो। किसी मंजर पर मैं रुका नहीं, कभी खुद से भी मैं मिला नहीं। ये गिला तो है मैं खफा नहीं। शहर एक से गाँव, एक से लोग, एक से नाम, एक वो। तो गाइस बहुत ट्रैकिंग कर रहा हूँ, अभी तक मिला ही नहीं वाटरफॉल। गाला तो एकदम सूख गया है, पानी चाहिए था। पानी तो चारों तरफ है लेकिन पीने लायक नहीं है, तो हम लोग पीने के लिए लाया भी नहीं। नीचे अगर मिलता है तो खरीद के पी लेंगे। यहाँ पर कुछ एंट्री फीस देना पड़ेगा। तो गाइस अभी हम लोग वाटरफॉल से आ गए हैं, तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा सिनेमेटिक शॉट लेंगे और फिर जाएंगे हम लोग डाउकी रिवर। तो इस वाले वीडियो को यही पे एंड करते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो पता है ना क्या करना है। बाकी भाई लोगों का चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग चेक कर लेना। तो रुको जरा, फिर से उड़ चला, उड़ के छोड़ा है जहां नीच में तुम्हारे अब हूँ हवाले हाथ। अब दूर दूर लोग बाग भी लो दूर ये वादियाँ। फिर दुआ दुआ तन्हार बदली चली आती है सुबह। और कोई बदली कभी कहीं कर दे तन गीला है ये बिना हो। किसी मंजर पर मैं रुका नहीं, कभी खुद से भी मैं मिला नहीं। ये गिला तो है मैं खफा नहीं। शहर एक से गाँव, एक से लोग, एक